Now let's start. Good afternoon, everyone. You all can keep your video on and audio mute. Yugandhara ji, good afternoon. आपका वीडियो चालू रखिए पर आपका माइक बंद रखिए. Okay, so I'm welcoming you all for this orientation session. We'll begin with prayer. Okay, so wherever you are sitting, sit comfortably, remove your specs and eyes closed. Keep your back and neck straight. Relax your all facial muscles. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in, breathe out. Three Omkar chanting. Breathe in. Breathe in. Breathe in. We'll chant a universal prayer. Om Sarve Bhavantu Sukhinah, Sarve Santu Niramaya, Sarve Bhadrani Pashyantu, Ma Kaschit Dukh Bhag Bhavet. Om Shantihi, Shantihi, Shanti. May all be happy. May all be free from illness. May all see what is auspicious. May no one suffer. Om, peace, peace, peace. Sab sukhi ho, sab nirogi ho, sabka mangal ho. किसी को कोई दुख ना मिले. आदि भौतिक, आदि दैविक, आध्यात्मिक तीनों प्रकार की शांति, शांति, शांति. Now rub your palms, cup your eyes, remove your hands and gently open your eyes. Okay, once again, good afternoon. Okay, so we'll begin our session. I will invite Saili to give the introduction. Saili, you can start. Namaste everyone. Good afternoon. Welcome you all on the orientation of yoga teachers training course on prenatal, postnatal yoga and garbha sanskar. I am Saili from Arambha Yoga Institute. Let me introduce first Arambha Yoga Institute. Arambha Yoga Institute is a trusted yoga institute in Mumbai, India. We work to enlighten the world, especially young aspirants, with quality education, training and guidance in yoga teaching profession. We introduce them to the real essence of yoga and benefits of introducing and applying yogic practices to their lifestyle. It results in improved life balance of an individual, hence turning a better society. Now I will introduce our first faculty, Dr. Sonali Sanjeev Durve. She has done her MD, DGO and DFP from
JJ Group of Hospitals in 1994. She is the owner and medical director of Omkar Maternity and Surgical Hospital at Ghodbandar Road, Bori, Thane West. Since last 28 years, she is working as a consultant obstetrician and gynecologist in Purandare Hospital, Municipal Hospital, Kaushalya Foundation Trust Hospital, Curie Hospital, Jupiter Hospital, and Horizon Hospital. She bagged first rank in MA Yoga Shastra from Kavi Kulaguru Kalidas Sanskrit University, Nagpur. She has done a diploma in yoga education and she is NET qualified as well as Ayush certified yoga teacher. She is also an yoga teacher, guest faculty for yoga at Mumbai University for NET exam, guest speaker for yoga at Thane Obstetrician and Gynec Society, and yoga teacher at Ghantali Mitra Mandal, Thane. She is member of Academic Committee of Indian Yoga Association. Now I will introduce our second faculty, Professor Sushma Maurya. She is a founder and director of Arambha Yoga Institute. She is a lead examiner in Ayush, YCB Yoga Certification Board. She has more than 17 years. She is teaching and learning yoga. She is a NET qualified in a yoga, master's degree in yoga, and PG diploma in yogic science. She is Ayush level 2, level 3, and level 4 qualified. Honored with Yogashri Award by Indian Young Olympian Federation and Patanjali College of Yoga and Research Center. And she is working in an association with various renowned institutes, corporates, schools, NGOs, gymkhanas, clubs, etc. Now I will hand over to Sushma ma'am. Thank you. So now, thank you so much, Saili, for such a nice introduction. So we'll begin our this session with the introduction of this course. So I will invite Dr. Sonali to tell you, like, what is the importance of this course? Why one should do this course and who can get should be benefited? Okay, the importance, basically the importance of this course. Dr. Sonali. Thank you for the nice introduction. Sushma, just a minute. Can you just spotlight me? You are spotlighted. Yeah, but I'm able to see you. I don't know. 1 minute, let me go to gallery then. Fine, okay. So basically, I welcome you all on behalf of Arambha Yoga and myself for this course. We all are yoga aspirants, practitioners, teachers of yoga, and we all know that we all want to increase our knowledge and expand our horizons. Okay, so you all must have done your YCB level 1, level 2, maybe a therapy course, a naturopathy course. Okay, so the most common thing which you will encounter nowadays is that a lot of pregnant women are coming to me or even to other doctors, and the common question they will ask is, can I start doing yoga during my pregnancy? Okay, and I find that a lot of my patients do come and ask me that, okay, ma'am, can I do yoga? Dr. Sonali, maybe there are few Hindi students also. Okay, fine. So you can speak in Hindi. कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमारे पास कभी कोई pregnant ladies आती है. It's very common. आजकल बहुत common बात हो गई है कि पूछते हैं कि मैं योगा कर सकती हूँ क्या. तो जब भी मैं पहले मैं जब भी योगा टीचर नहीं थी या जब मैं योगा नहीं सीखी थी तो मुझे लगता था हाँ ठीक है जाओ करो जो यू नो गो एंड लर्न एंड मुझे नहीं पता था वो क्या करके आते थे. फिर मुझे
then when I learned yoga myself, then I realized, okay, this is the way it can be utilized for pregnant women in a good way. Okay, मतलब forget the body changes, मतलब जो हमें शारीरिक फायदे होते हैं वो अलग सी चीज है, बट मानसिक भी प्रेगनेंसी में बहुत सारी बदलाव होते हैं, और उसके लिए प्रेगनेंसी में अगर योगा करते हैं और राइट तरह से करते हैं तो उसके जो फायदे होते हैं वो बहुत ज्यादा है. ओके, सो आफ्टर लर्निंग योगा, लाइक आई कैन टेल यू, मैं एक डॉक्टर हूँ, आई एम अ गायनेकोलॉजिस्ट, तो मैं गायनेकोलॉजिस्ट हूँ, स्त्री रोग तज्ञ हूँ और एक योगा टीचर हूँ, पर फिर भी टू गेट द कॉम्बिनेशन इट्स समटाइम्स नॉट वेरी इजी, क्योंकि बहुत बार मेरे जो पेशेंट आते हैं मुझे पूछते हैं कि हाँ वो ये करवा के लेती है, ये करवा के लेती है, पर काफी बार ना काफी योगा टीचर्स को क्वेश्चन मार्क रहता है कि ये मुझे करना चाहिए, ये मेरी प्रेग्नेंट लेडी से मैं करवा के लू नहीं करवा के लू. ओके, सो व्हेन यू ज्वाइन दिस कोर्स यू विल बी कंप्लीटली, मतलब आपको ये अंदाज आ जाएगा कि हाँ प्रेगनेंसी में क्या होता है. ओके, एग्जैक्टली प्रेगनेंसी में क्या क्या चल रहा है, कैसे बच्चा बढ़ता है, व्हाट आर द चेंजेस हैपनिंग, शारीरिक चेंजेस क्या होती है, मानसिक चेंजेस क्या होती है, तो मैं एग्जैक्टली उस लेडी को क्या किस प्रकार की प्रैक्टिसेस दे सकती हूँ, और आप एक कॉन्फिडेंस से कह सकते हैं हाँ ये कर सकती हूँ ये नहीं कर सकते. ओके, सो दैट उसके जो डॉक्टर है, उसके जो गायनेकोलॉजिस्ट है, वो ये ना बोले ये क्यों करवाया तुमसे, ये तो नहीं करवाना चाहिए था प्रेगनेंसी में. ओके, and the second thing I feel that aap log matlab see I may be meeting maybe 100 pregnant ladies, okay, but aap har koi kisi kisi ko milta hai, aapke aaju baaju mein bhi pregnant koi relatives rehte hain, and kafi baar ye question aata hai ki main agar pregnancy mein yoga karungi to mera delivery normal hoga nahi hoga. Okay, so mujhe hamesha lagta hai as a doctor that agar aap ye course karenge to aapko malum padega ki एक 5-6 महीना सिर्फ प्रैक्टिसेस करने से सडनली आपकी बॉडी ऐसे नहीं चेंज होने वाली है कि यू नो कि बॉडी का बेबी का पोजीशन सडनली चेंज होगा, वो नहीं होता है. ओके, सो बेसिकली इट इज टू हेल्प यू गो थ्रू दैट चेंज. ओके, सो अगर आप वो ब्रिज बन सकते हैं कि यू नो एलोपैथी और व्हाट यू कैन से प्रेगनेंसी के बीच का जो छोटी मोटी चीजें है या छोटे मोटे प्रॉब्लम्स है जो आप नेचुरली बाय योगा प्रैक्टिसेस सॉर्ट आउट कर सकते हैं, वो आप इस कोर्स में अच्छे से सीखेंगे. रश्मि जी, कैन यू म्यूट? ओके, थैंक यू. सो बेसिकली हर कोई ये कोर्स कर सकता है. वी हैड, हमारे पास ऐसे भी लोग हो गए हैं कि यू नो दे हैड जॉइंट की मेरी डिलीवरी हो गई है पर मुझे पता नहीं मुझ में क्या हुआ, क्या चेंजेस हुए, व्हाट आई वेंट थ्रू लेबर में, मैंने क्या किया मुझे नहीं पता. इसके लिए काफी लोगों ने जस्ट टू नो कि क्या प्रेगनेंसी में चेंजेस होते हैं वो जानने के लिए ज्वाइन किया था, सो दे कैन ज्वाइन. वी हैड एवरी बैच प्रोबेबली एक या दो जेंट्स होते हैं, मेल स्टूडेंट्स होते हैं, एंड इट्स अ वेलकम यू नो जेस्चर, या मैं कह सकती हूँ कि इट इज अ changed India, okay, in this new, on the occasion of, you know, this, we can say, okay, at least after 75 years, we are expecting this, that we have, मतलब ये सोच आ रही है कि okay, मैं ये, कोई कोई है जो अपनी wife के लिए join कर रहे हैं, कोई कोई है जो pregnancy plan कर रहे थे अपने लिए, तो उन्होंने join किया कि मैं अपने wife को सिखा सकूं, and of course, there are some दो teachers थे, like when I, बिलीव इट और नॉट कि मैंने एक प्रीनेटल योगा कोर्स पहले किया. ओके, आफ्टर आई डिड माय एमए आई जॉइंड अ प्रीनेटल योगा कोर्स, एंड व्हेन आई जॉइंड द कोर्स जो सिखा रहे थे, द टीचर टोल्ड मी कि व्हाई आर यू जॉइनिंग, शी कॉल्ड मी टू से कि आप मत ज्वाइन करो मैडम, मुझे टेंशन आ जाएगा. सो आई टोल्ड हर डोंट वरी, आई विल जॉइन, आई जस्ट वॉन्ट टू नो हाउ यू ऑल टीच. सी, बिकॉज मैं जब भी पढ़ाती हूँ तो मैं एक डॉक्टर, बिकॉज अभी 25 साल मैं डॉक्टर रही हूँ, तो ऑब्वियसली एज अ गायनेकोलॉजिस्ट पहले बोलूंगी बहुत बार, योगा थोड़ा बाद में आएगा कभी कभी. सो यू नो हार्ड कोर, वो जो 70% ब्लड इज स्टिल गायनेक, यू नो, सो तो आई जस्ट जॉइन टू नो वॉट इज हैपनिंग, एंड एंड ऑफ द कोर्स ऑफकोर्स इट वॉज एडवांटेज टू हर, क्योंकि काफी बार पेशेंट वहाँ के जो स्टूडेंट थे वो उठ के मुझे ही ज्यादा सवाल पूछते थे, यू नो कि ये ऐसा क्यों डॉक्टर ने बोला, वो क्यों बोला रहेगा,
सो इट वॉज लाइक आपकी अदालत जैसा था वहां पे कि ऑल द योगा पीपल अगेंस्ट वन एलोपैथी डॉक्टर आस्किंग कि यू नो ये डॉक्टर ने ऐसा क्यों बोला था, ये नॉर्मल क्यों नहीं हुआ, यू नो. सो बट इट वॉज अ नाइस थिंग एंड आई लर्न लॉट ऑफ थिंग्स कि नॉर्मल जो डॉक्टर्स नहीं है वो प्रेगनेंसी कैसे देखते हैं, उनका आउटलुक क्या है एंड वॉट आर दे एक्सपेक्टिंग एज अ डॉक्टर या एज अ योगा टीचर, हमसे वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं वो हमें जानने की, यू नो. सो वेन यू ज्वाइन दिस कोर्स यू विल गेट टू नो ऑल दिस. सो ऑल ऑफ यू विल एंजॉय, आई एम श्योर ऑफ इट. आई विल बी टेकिंग द थियरी पार्ट. थियरी पार्ट विल बी लर्निंग एनाटॉमी, यानी कि प्रॉपर स्ट्रक्चर, यूट्रस, ट्यूब्स, ओवरीज, हाउ दे फंक्शन, द फंक्शनिंग ऑफ देम, देन चेंजेस इन प्रेगनेंसी, बेसिकली वॉट आर द एक्सटर्नल चेंजेस, वॉट आर द फंक्शनल चेंजेस दैट वी आर एक्सपेक्टिंग. Sushma ma'am is, you know, sharing the brochure for you. Then you will also learn about the fetal development. What are the baby ke stages? Her development mein kya hota hai? From modern science level and what is Ayurveda talking about it. Then, of course, we'll also learn about the abnormal fetal development. Kuch kuch cheeze hoti hai jo pregnancy mein normal hum bolte hai. To wo kyun hoti hai? Kis wajah se hoti hai? Then the most important part, which I think sab enjoy karte hai and sab, you know, everybody looks forward to it, is what is normal labor delivery. Usme aap kaise sahayata kar sakte hai pregnant lady ki. And then finally, antenatal care, that is pregnancy mein hum kya care dete hai, like as a doctor kya care hoti hai aur Ayurvedic perspective se kya kar sakte hai. Postnatally kya changes hote hai, breastfeeding, lactation, what is the process. एंड उसमें भी हम जानना मतलब जानते हैं या वी स्टडी हाउ टू यू नो गिव अ केयर फ्रॉम मॉडर्न पर्सपेक्टिव एज वेल एज फ्रॉम अ आयुर्वेदिक पर्सपेक्टिव. एंड देन लास्टली द मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक इज द गर्भ संस्कार. बट बिलीव मी व्हेन यू ज्वाइन यू विल गेट अ डिफरेंट कंसेप्ट. ओके, लोगों को जो लगता है कि यू नो गर्भ संस्कार मतलब इट्स नॉट making of the baby or designing a baby in that sense that is put across, but it's a different concept of having a good pregnancy through prenatal communication or through communication to the baby through all the five senses of the baby. So this is the basic theory part that I'll be teaching you, and practical part Sushma ma'am will be teaching, and I think she will take over so and tell you in detail. Sushma? Yes. I will continue with the practical. I'm taking your practical sessions. So in the practical session, we'll start with the beginning. Like you will learn what is the introduction of yogic practices. Like there are few points you should remember before doing your yoga, asana or pranayam practices. Na kya karna hai, kya nahi karna hai. Mostly aapko yaad rehta hai ki empty stomach rehna hai. But uske alawa bhi bahut sari cheeze hain jo aapko dhyan mein rakhni hai. Okay, so in the beginning we will cover that, and then we'll learn what is Ashtanga Yoga. Video audio kya? Kisi ka audio chalu hai, please mute rakhna. Thank you. Okay, and then we'll learn what is Yama and Niyama or the Ashtanga Yoga. Okay, and after that we'll learn ki how to do the teaching in the therapeutic way. Like yoga teacher jab ek hote hain, to aap sikhate ho. पर ये जो हमारा कोर्स है टोटली थेरेपी योगा के ऊपर बेस्ड है. तो थेरेपी योगा में शायद आप आसन वही सिखा रहे हो लेकिन आपका अप्रोच अलग है. जैसे अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो सबके घर में दाल बनती होगी लेकिन सबका अगर टेस्ट करेंगे तो बहुत अलग रहेगा, प्रेजेंटेशन बहुत अलग रहेगा. कंटेंट वही है, प्रेजेंटेशन अलग है. तो वैसे ये थेरेपी योगा में आप सीखेंगे कि एक इंडिविजुअल जो है, प्रेग्नेंट लेडी जो है, वो इंडिविजुअली हम उसको उसी आसन को उसके बेस्ट वे में कैसे सिखा सके. क्योंकि जो प्रेग्नेंट लेडी है उसको एडवांस पोस्चर नहीं करना है, उसको तो एक मेंटली फिजिकली वो हेल्दी रहे, हैप्पी रहे, वो 9 मंथ्स तक अच्छे से गुजर जाए, उसके लिए ही उसको प्रिपेयर करना है. ओके, तो वो योगा क्या करना है, तो उसमें ज्यादा आपके क्या रहेंगे, उसमें आसन रहेगा, प्राणायाम रहेगा, कौन सी क्रिया हम करवा सकते हैं षट क्रिया में, ये मुद्रा कौन कौन सी करवा सकते हैं, है ना. और उसके अलावा सूक्ष्म व्यायाम, लाइक जो हम वार्म अप करते हैं, तो वार्म अप में क्या क्या चीजें आएंगी, आप उसमें उनको वार्म अप किस तरह से करवा सकते हो, वो वार्म अप के लिए.
और आप आसनास जो है वो उनके बॉडी को स्टेबल करने के लिए, माइंड को स्टेबल करने के लिए है। और इसमें हम लोग जो आसना कवर करने वाले हैं दैट इज विल स्टार्ट विद द प्री प्रेगनेंसी योगा, कि अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो उसके पहले अपने बॉडी को किस तरह से प्रिपेयर करना है, यू कैन से एनहांसिंग योर फर्टिलिटी। तो बहुत सारे कपल हैं जो प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं पर शायद है ना उनको और बेटर वे में प्लान करना है, तो उसके लिए आप एक आपको पूरा योगा प्रोग्राम मिलेगा इनफर्टिलिटी योगा, और ये कपल के साथ होता है। मीन्स आप अपने हस्बैंड है तो वाइफ के साथ, वाइफ यहाँ पे ज्वाइन है तो हस्बैंड के साथ एक कपल योगा का हम लोग सेशन करेंगे 2 घंटे का। एंड आफ्टरवर्ड्स योगा फॉर पीसीओडी। जैसे डॉक्टर सोनानी ने बताया कि बहुत सारे ऑब्स्टेकल होते हैं प्रेगनेंसी में, तो यहाँ पे एक प्रोग्राम आपको मिलेगा जिसमें आपको पूरा हम लोग, अगर किसी को पीसीओएस या पीसीओडी है तो उसमें हम किस तरह का योगा करवाए कि उसका बॉडी प्रिपेयर हो जाए प्रेगनेंसी के लिए, ओके, या उनको बेटर फील हो। एंड नाउ यू विल गो थ्रू द ऑल द 3 trimester वाइज द प्रेगनेंसी योगा प्रोग्राम। फर्स्ट ट्राइमेस्टर के पहले 3 महीने में आपको क्या आसन सिखाना है, क्या प्राणायाम सिखाना है, मुद्रा बंद शतक्रिया है ना, रिलैक्सेशन कैसा होगा वो रहेगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट 3 months है ना सेकेंड ट्राइमेस्टर में क्या सिखाना है, थर्ड ट्राइमेस्टर में क्या सिखाना है, वो उसके 3 अलग अलग प्रोग्राम रहेंगे आपको। और आप किस तरह से मसल स्ट्रेंथनिंग कर सकते हो, या फिर ब्लड सर्कुलेशन ज्यादा अच्छा हो बेबी के लिए वो है ना, और या पेल्विक फ्लो स्ट्रेंथनिंग। और उसके बाद पोस्ट नटल योगा। पोस्ट नटल योगा मीन्स डिलीवरी हो गई, अब डिलीवरी के बाद बॉडी को किस तरह से प्रिपेयर करना है नॉर्मल होने के लिए, ओके। तो डिलीवरी के 10 दिन के बाद से क्या कर सकते हैं, 45 डेज के बाद से क्या कर सकते हैं, वो सब चीजें हम सीखेंगे, ओके। नाउ नेक्स्ट इज आपका है ना, उसमें रहेगा कि सूक्ष्म व्यायाम भाव, आसन करने के पहले भी बॉडी को किस तरह से प्रिपेयर करना है वो सूक्ष्म व्यायाम आप सीखोगे। एंड देन यू विल लर्न प्राणायाम। प्राणायाम में मुद्रा बंद कैसे लगानी है, या फिर अपने एनर्जी जो है उसको चैनलाइज कैसे करनी है, क्लींजिंग कैसे करनी है, वो सब आपको है ना प्रेगनेंसी में अपने मेंटल हेल्थ को कैसे रखना है, ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस क्या करनी है, और प्राणायाम के पहले सेक्शनल ब्रीदिंग सीखना कि करेक्ट ब्रीदिंग कैसे करते हैं, बॉडी को प्राणायाम के लिए तैयार कैसे करते हैं, ओके। और जो फीटल डेवलपमेंट है प्राणायाम के द्वारा उसमें किस तरह से हम सुधार कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं, ओके। और उसके बाद आपका मेडिटेशन है ना, कॉन्सेंट्रेशन या मेडिटेशन फॉर इमोशनल हेल्थ एंड इम्यूनिटी, कि इसमें आपको जो वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर सेकेंड ट्राइमेस्टर थर्ड ट्राइमेस्टर में किस तरह से आप आसन प्राणायाम करें वो, और गर्भ संवाद किस तरह से कम्युनिकेट करना या विजुअलाइजेशन करना, मंत्र जप कैसे करना है, गाइडेड मेडिटेशन, म्यूजिक थेरेपी, योग निद्रा, ओके। तो ये सब आपको मेडिटेशन या कॉन्सेंट्रेशन में होगा। नाउ विल कम टू द कि ये कोर्स को करने के बाद जैसे उसके बाद आपको इसमें और क्या क्या है चीजें जिससे आप लर्न कर सकते हो, तो ये कोर्स के साथ साथ आपको हम और भी कुछ बुक्स हैं बेस्ड ऑन योगा, यू विल गेट ऑल दोज बुक्स इन द ड्राइव, यू कैन गो थ्रू दोज बुक्स, ओके। आपको योगा बुक्स रहेंगे या जर्नल रहेंगे, या हमें कुछ रिकॉर्डिंग या DVD मिलता है तो उसके रिकॉर्डिंग्स आपको ड्राइव में रहेंगे टू एनहांस योर नॉलेज, ओके, ऑन रेगुलर। और क्लास में भी आपका हम वाइल्ड टीचिंग ना, ऐसा नहीं है कि टीचिंग में सिर्फ टीचर आपको सिखा रहे हैं, एट एंड ऑफ द सेशन यू विल आस्क द क्वेश्चन आल्सो, एंड क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि इट इज लिमिटेड टू दिस, मे बी है ना, वी आर वेरी फॉर्चुनेट दैट डॉक्टर सोनाली इज ना शी इज टेकिंग अवर सेशन ऑल दिस सेशन, सो इफ यू आस्क द क्वेश्चन विच इज मे बी not appropriate for this course or on that day's topic, but she will happily give you all the answers, okay. And after this course, when you will finish, we have created a yoga community, all the people who has already done this course, okay.
So you will be part of that community. So whenever we will get any like some inquiry about pregnancy yoga, we will put in that group, and if you are convenient, you can continue with those people. Okay. And in this course, we are doing assignment or project work and the exam also. So project work is in the PPT form, like we will give you one topic, and on that topic, you are preparing one PPT or project or your assignment you are doing. And then you are presenting it in front of our, like in the faculties. This is around 40 marks. You will get the project work and presentation will be together 40 marks. And there will be one online exam based on multiple choice question. Ek question rahega, uske char option rahenge. Aise aapka exam hoga. Us exam mein aapko 25 questions rahenge. Each question will be carried 2 marks. So is tarah se 50 marks ke liye aapko exam hoga. Don't worry. सिंपल एग्जाम होगा, इजी एग्जाम होगा, तो उसके लिए आप टेंशन मत लेना. एंड वी हैव केप्ट 10 मार्क्स फॉर योर रेगुलर अटेंडेंस. ओके, सो इफ यू आर कमिंग रेगुलरली, एंड हियर आई विल पुट अ स्टार, आई कैन से इफ यू आर कीपिंग योर कैमरा ऑन देन ओनली योर अटेंडेंस विल बी मार्क. इफ यू आर कीपिंग योर कैमरा ऑफ देन इट विल बी मार्क एज अ एब्सेंट. ओके, so try to keep, whenever you are attending, try to keep your camera on throughout. Okay, so in this way, this total marks will be 100 marks. Now we'll see the course duration. So total hours of this course is 60 hours, and contact theory class will be 20 hours, and contact practical class will be 20 hours. And 20 hours we are giving you for the project work assignment, okay, exam preparation and self study. Okay, and plus exam and your presentation also. Okay, so total 60 hours are there for this course. And now those who has taken admission, so I will tell you here, we are taking only 20 students to maintain the quality of our teaching, because it is online platform. So we also know that we cannot look many people at the same time. So we are taking only 20 admissions. And I think 15 people already done, only 5 seats are left. So if you want, you can take admission by today. Okay? And the fees details are already given here. And for the study material, aapko study material soft copy mein, aapko notes drive mein mil jayenge. After this, I will share you the drive. I will show you the drive also. आपको सारे सॉफ्ट कॉपी में, आपको सब रिकॉर्डिंग्स और जो बुक्स है पीडीएफ में, है ना, वो सब आपको सॉफ्ट कॉपी के मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट. अगर किसी को हार्ड कॉपी चाहिए तो आपको 900 में ये जो मेरे और सोनाली मैम के जो पीपीटी है उसका प्रिंटआउट निकाल के उसका स्पाइरल बाइंडिंग करके, अगर आप इंडिया में हो तो कुरियर के साथ 900 में आपके घर पे भेज देंगे. ओके, या फिर आप उसका प्रिंट आउट ले सकते हो, इट इज अप टू यू. नाउ रिकॉर्डिंग के लिए एवरी लाइव क्लास विल बी रिकॉर्डेड, और आपको जो रिकॉर्डिंग है वो आपको मिलेगी, और वो रिकॉर्डिंग अगले नेक्स्ट 30 डेज तक अवेलेबल रहेगी आपको. ओके, आपका जो रिकॉर्डिंग है लाइव क्लास का, हर लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग 30 डेज तक अवेलेबल रहेगी. आप उसको देख सकते हो, रिपीट कर सकते हो, कुछ क्वेश्चन आंसर है पूछ सकते हो. ओके, एंड टेक दिस रिकॉर्डिंग एज अ रिवीजन पर्पसेस ओनली. बहुत बार क्या होता है, सैटरडे संडे का क्योंकि अपना डेज है, आपको लेजी लगता है कि अरे मैं रिकॉर्डिंग से देख लूंगा, पर बिलीव मी, इफ यू कम टू द लाइव क्लास, लर्निंग विल बी मोर देन रिकॉर्डेड सेशन. ओके, नाउ फॉर द सर्टिफिकेट, आपको सर्टिफिकेट सॉफ्ट कॉपी में आपके ईमेल पे आ जाएगा. हार्ड कॉपी जो है वो जो इंडिया में है उनको हार्ड कॉपी कुरियर के थ्रू मिल जाएगा. और अगर आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो उसके लिए आपका 80% अटेंडेंस और एग्जाम कंपलसरी है. अगर आप एग्जाम देते हो और आपका अटेंडेंस 80% है, देन ओनली यू विल गेट द सर्टिफिकेट. क्योंकि अगर आप सर्टिफिकेट एनरोल कर लिया लेकिन कभी आप आए ही नहीं, एंड देन यू वांट सर्टिफिकेट, दैट विल बी डिफिकल्ट फॉर अस टू प्रोवाइड यू. ओके,
Now, these are the photos you must have seen in the brochure. If anything, now here I will show you the sample of certificates. Okay, आपको जो ब्रोशर मिला है उसमें भी आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट मिलेगा तो आपका जो फोटो है वो यहाँ लगेगा, तो अपने एडमिशन के साथ आप एक फोटो भी ईमेल कर सकते हो आप, अगर आपने अभी तक नहीं किया है आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म के साथ तो बाद में भी आप एक ईमेल कर दो, सो वी विल पुट योर फोटो ऑल्सो ऑन योर सर्टिफिकेट. ओके, एंड आपका जो ग्रेड है वो आपके सर्टिफिकेट में यहाँ लिखा रहेगा और ग्रेड का जो परसेंटेज है वो यहाँ नीचे लिखा हुआ है, यू कैन सी हियर. एंड यू विल गेट द थियरी में आपको कितने मार्क्स मिले उसके लिए आपको स्टेटमेंट ऑफ मार्क्स के लिए भी दूसरा सर्टिफिकेट मिलेगा, उसमें प्रोजेक्ट वर असाइनमेंट के लिए कितना है टोटल ऑल दैट यू विल गेट हियर. ओके, और यहाँ पे आईएसओ के सर्टिफिकेट्स रहेंगे, आरंभ योगा का आपको रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा, आरंभ योगा का आपका सर्टिफिकेट नंबर भी यहाँ पे दिया जाएगा. ओके, नाउ आई विल शेयर यू द ड्राइव लिंक. हाँ, जो आपको सॉफ्ट कॉपी मिलेगा वो सब इस ड्राइव में रहेगा, सो ओके, आपको जो असाइनमेंट मिलेगा वो इसके अंदर रहेगा, यू कैन ओपन एंड गेट इट, बट इट इज नॉट अपडेटेड इट, वी विल अपडेट आफ्टर 1 month. ओके, नॉट नाउ. नाउ प्रैक्टिकल नोट्स आर हियर. ओके, all the practical PPT will be here, and then if you want pregnancy yoga music you will get here, and you can download the pregnancy yoga music, and you can also download this garbha sanskar, you can say visualization or prarthana, and there are music on the all the three trimester, first, second and third trimester, there are different musics. And now you will get the e-books. Okay, if you want to refer, you can download all these e-books. Okay, and for the theory notes, these are the theory notes you will get. Okay, and every class recording you will get here. The link will be here only in the drive. Okay, on email also you will get the link, and on the drive also you will get the all the links together here you will get. And there are, we have given the holiday list also, because maybe this course will take 2-3 months at least minimum, so in between if any festivals are coming, so we have given here the holiday list, accordingly you can plan. Okay, now and this is the our course schedule, how we are going to take, so all the theory classes Sonali ma'am is taking, all practical classes I am taking, and every time your this course will be on Saturday and Sunday, and time will be 2:30 to 4:30 p.m. Days and times are already fixed. It is not going to be changed unless there is any extreme some situation. Otherwise, we will stick with the same days and same time. Okay, and we will try to follow this schedule, like for the theory and practical, which is written here. But sometimes, if Sonali ma'am have any urgent thing or I have something, then we will you inform in the advance. Okay. Otherwise, we will go through the same schedule. And those who has already enrolled, you have this schedule on your personal WhatsApp. Okay.
and you please read this guideline for this course. This is important. Okay, I think I have completed everything. What is O grade is outstanding. Sonali ji, O means outstanding performance. बहुत अच्छा किया है तो वो मिलेगा आपको. अगर आपने अच्छा अटेंडेंस किया है और अच्छा एग्जाम में मार्क्स स्कोर किया है तो वो मिलेगा. एंड हियर इफ यू हैव डाउट्स दैट कैन दे टेक एडमिशन इंस्टॉलमेंट, ये सब दो इंस्टॉलमेंट में ले सकते हो. एक इंस्टॉलमेंट अभी पे कर दो 50%, 50% यू कैन पे नेक्स्ट मंथ. बट आपको जो ड्राइव लिंक और रिकॉर्डिंग है वो आपको फिर फुल पेमेंट के बाद ही मिलेगा. पर आप लाइव क्लासेस आके अटेंड कर सकते हो आपके हाफ पेमेंट में. ओके, फिर आपका जब फुल पेमेंट हो जाएगा तब आपको ड्राइव का लिंक और रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी. अब आपके क्वेश्चन आंसर आप पूछ सकते हो. सोनाली मैम, अगर इफ आई मिस्ड एनीथिंग प्लीज रिमाइंड मी. Yeah, I think you covered everything. Okay, thank you. Anything else? I think they'll cover. We'll cover it up with their questions if they have any doubts. Yes. Please ask. Ma'am. मैम एक चीज पूछना था कि मैम जो ऑलरेडी जो लेवल वन लेवल टू का जो कोर्स कर रहे हैं तो उसमें और ये जो प्री नेटल पोस्ट नेटल का जो कोर्स है दोनों में मतलब कॉमन है कुछ या बिल्कुल ही डिफरेंट है? देखो ये एड ऑन कोर्स है. मतलब आप जैसे आपने वो कोर्स किया तो उसमें आपको योगा के बारे में डिटेल मालूम हो गया. लेकिन अगर आपको अब जाना है स्पेशलाइजेशन की प्रेग्नेंट लेडी को ही सिखाना है तो आपका जो कोर्स है ना उसमें रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम है वो इंक्लूड नहीं किया है. तो ये आपको एक न्यू अलग सिस्टम है जो आपको सीखने मिलेगा. आप बोल सकते हो 90% आपका अलग है. ये 10% जो हमारा योगा पार्ट है वो तो ये अष्टांग योगा का जो इंट्रोडक्शन पार्ट है वो सब तो रह गए. लेकिन आसनास जो हम उसमें लेते हैं उसमें प्रॉप्स यूज नहीं करते. इसमें आपको हर आसन मोस्टली प्रॉप्स के साथ या सपोर्ट के साथ करना होगा. ओके, तो 90% अलग ही है, 10% पार्ट विल रिमेन द सेम. सी बिकॉज़ यू ऑल आर योगा टीचर्स सो प्रैक्टिकल आसन्स आर नॉट गोइंग टू चेंज. हाउ टू मॉडिफाई देम फॉर प्रेगनेंसी इज व्हाट यू विल लर्न. And basic theory of pregnancy you will learn, which probably आपको YCT में मतलब नहीं है ना वो. Okay, okay ma'am. क्योंकि ma'am ने अभी अष्टांग योग और यम यम के लिए बोला ना तो मुझे लगा कि मतलब उससे कुछ कॉमन होगा. तो वो क्या होता है ना, कुछ कुछ स्टूडेंट्स है जो दे आर नॉट योगा टीचर्स सो दे स्टिल आर इंटरेस्टेड एंड दे जॉइन. होता है ऐसा कभी कभी. वी ऑलवेज हैड वन और टू स्टूडेंट्स एवरी बैच. काफी लोग ज्वाइन करते हैं कि वॉट They want to know more, okay? So उनके लिए basics भी होना जरूरी है क्योंकि अगर उनको basics नहीं पता है योग का तो वो आगे का समझना थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा. And they have to get that flavor of yoga, so that's why that is there in it, okay? Means मतलब as मतलब simple way में समझा जाए तो ये more on bio part है. Just मैंने syllabus देखा था, it's all about the reproductive system. It's all about pregnancy, frankly speaking. No, but you are explaining that all the systems that reproductive systems. No. We will not talk about all the systems. We will talk only about reproductive system. Reproductive system. Yes. That's why. Yes. Okay. Pregnancy के लिए जो भी आपको जानना है कि pregnancy में क्या changes होते हैं, what that lady undergoes, labor, all that. Of course, to know this, आपको ऐसा जरूरी नहीं है कि साइंस की बैकग्राउंड होगी. साइंस बैकग्राउंड रहती है तो ठीक जाता है, बट जरूरी नहीं है. आई हैव सीन लास्ट फ्यू बैचेस ऑल्सो वी हैड सो मेनी लेडीज दे डिडंट नो. आई मीन इट मेक्स माई जॉब इजी अगर साइंस का स्टूडेंट है तो. बट फिर भी ऐसा कुछ नहीं है. सी एवरीबडी इज वेरी मच इंटरेस्टेड टू नो वट इज हैपनिंग. इफ यू आस्क मी व्हेन आई टेक क्लासेस फॉर माई प्रेगनेंट लेडीज ऑल्सो They all are also interested. I have so many patients for second delivery they enroll ki, you know, ki pehle mein kya hua mujhe kuch nahi malum. Abhi second mein at least malum karao kya ho raha tha. They have delivered a baby, still they don't know what is the, it's a, people concepts are not there. I mean, concepts bahut alag hote hai. And believe me, hote hai. Matlab,
मुझे भी ऐसा नहीं लगता था पहले, बट माय हस्बैंड इज आल्सो योगा प्रैक्टिशनर. सो जब ही उनके साथ एनाटॉमी शेयर करती हूँ किसी भी चीज पे, फॉरगेट अबाउट रिप्रोडक्टिव, बट इतने अलग कंसेप्ट है, समझाने बहुत मुश्किल जाते हैं, बिकॉज सो दैट ऑल गेट्स क्लियर्ड, यू नो, बिकॉज नहीं समझता है. आई हैव सम पेशेंट्स हु कम एंड से कि नहीं नहीं मेरे योगा टीचर ने बोला ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए. देयर आर सम हु विल डू एवरीथिंग, कोई कोई प्रोन में भी लेते हैं. आई हैव सीन, आई हैव हैड अ पेशेंट हु केम टू मी इन द थर्ड मंथ एंड टोल्ड मी कि यू नो आई एम डूइंग भुजंगासन. सो आई सेड व्हाई आर यू डूइंग भुजंगासन, तो दैट क्लास टीचर इज टेकिंग. सो सी इट इज ओके बिफोर थर्ड मंथ शी कैन डू आइडियली इफ यू आस्क मी, बट माई इक्वेशन इज कि अगर वो छोड़ के और इतने आसन हो है, व्हाई शुड यू फोकस ऑन दिस. See, it is not about taking variety asanas. It's about taking specifically indicated that. If you take specific, and then why? अगर आपको मालूम पड़ेगा कि ये क्यों, तो करने में easy जाएगा ना. अगर आप ऐसे ही लेते जाओगे, like my simple example always is, everybody says, you know, अगर back pain है तो forward bending मत करो. It happens. But again, you have to. If you ask me, when I teach therapy, I always tell ki, you know, आपका back pain क्या cause है वो important है. आप forward bending, backward bending. अपने vertebral body में, एक body में मतलब there is a bone, anteriorly bone problem है कि posteriorly bone में problem है. अगर posteriorly bone में problem है, processes जो रहते हैं vertebral processes हम बोलते हैं, तो आप backward bending भी नहीं ले सकते उनमें. तो you have to modify accordingly. ये आप अगर blanket statement दे दोगे कि आपको फॉरवर्ड बेंडिंग नहीं बैकवर्ड बेंडिंग चलेगा, नहीं होता है वो. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट कंडीशन, देन ओनली यू कैन मॉडिफाई एंड गिव इट टू देम. एंड बिलीव मी, ऑल प्रेग्नेंट लेडीज, आई हैव सो मेनी प्रीनेटल, माय पेशेंट्स डूइंग इट, दे कैन डू ऑल आसंस इफ यू मॉडिफाई देम एंड यू कन्विंस देम. दैट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, कन्विंस देम, मेक देयर माइंड फॉर दैट एंड दे विल डू इट. So it is, that is what is important. And end of the day, I always believe it's not about physical change, it's about a mental change which you have to bring about with pregnancy. You know, वो काफी बार ऐसा होता है कि नहीं नहीं मैं pregnant हूँ ना इसलिए मेरे को ये हो गया, मैं pregnant हूँ ना इसलिए. What? It's a physiological change. You make that lady understand and even accept certain things. You know, other way around also. Not that every time. कि बाबा हाँ ये पार्ट ऑफ द बॉडी में चेंजेस एक्सेप्टेबल है और आपको ये एक्सेप्ट करने हैं, एंड देन शी विल एक्सेप्ट दोस कि थोड़ी बहुत उल्टी हो रही है, मोटापा आ गया है, बॉडी फॉर्म चेंज हो गया है. सो देन दैट आल्सो मेक्स थिंग्स इजियर. सी दीज आर वेरी कॉमन प्रॉब्लम्स व्हिच लेडीज फेस, ओके, एंड दैट्स अ मोर वरीसम प्रॉब्लम देन द डिलीवरी पार्ट, आई फील, बिकॉज इफ शी एक्सेप्ट हर बॉडी बेटर, शी कैन गो थ्रू एनीथिंग लेटर ऑन इन लाइफ. ओके, बिगनिंग सो डू नॉट वरी अबाउट दैट. ओके, आई थिंक यू विल एंजॉय मैक्सिमम इफ यू आस्क मी, बिकॉज फ्रेश स्लेट इज बेटर देन समटाइम्स, यू नो, लाइक व्हेन आई हैव अ स्टाफ नर्स हु हैज नॉट वर्कड एनीवेयर एंड शी कम्स टू मी, इट्स इजियर टू टीच हर बिकॉज शी स्टार्ट्स फ्रॉम जीरो. अगर वो पहले से कुछ लेके आती है इनपुट्स ना, तो वो फिर पहले इरेज करके नया इम्प्रिंट करना पड़ता है. सो इट्स, डोंट वरी, यू विल एंजॉय, आई एम श्योर ऑफ इट. मैम, दिस कोर्स विल बी ऑल्सो इन रोटेशन जैसा हम लोगों का है वैसा? युगंधरा जी, नो, दिस कोर्स वी आर डूइंग ओनली ट्वाइस इन अ ईयर. एक हम लोग अगस्त मंथ में स्टार्ट करते हैं और सेकंड हम लोग फरवरी मंथ में स्टार्ट करते हैं, तो ये रोटेशन में नहीं है. ये आपका अभी स्टार्ट होगा और फिर हमारा जब ये कोर्स खत्म हो जाएगा, दैट एंड, है ना. ये इसमें एडमिशन अगर आपको लेना है तो टुडे इज द लास्ट डे फॉर एडमिशन. कल से हमारा लेक्चर चालू हो रहा है. Okay. और फिर नेक्स्ट बैच फरवरी में रहेगा. ओके मैम. हेलो, हाँ संजय सर. मैडम, मुझे मैडम ने बोला था कुछ नवंबर में कोर्स एंड होने वाला है, बट एज पर शेड्यूल मैं यहाँ देख रहा हूँ कि 22nd ऑफ अक्टूबर में एग्जाम है. दैट मीन्स 22nd ऑफ अक्टूबर इज द last date of our course, is it right? yes sir, okay, fine.
एक्चुअली सर पहले हम लोग है ना लेट स्टार्ट करने वाले थे, अकॉर्डिंगली दैट शेड्यूल इट वाज देयर, पर अभी इसको हमने प्रीपोन किया बिकॉज सोनाली, डॉक्टर सोनाली वाज फ्री, सो आई थॉट कि वी कैन स्टार्ट अर्ली आल्सो. अदरवाइज हमने इसका प्लान किया था आई थिंक आफ्टर 10 डेज, एंड ऑफ द ऑगस्ट वी हैव प्लान. हां दैट इज मैडम, ये जो भी जितने भी प्रैक्टिसेस रहेंगे आसनास रिगार्डिंग पीसीओडी पीसीओएस या प्रेगनेंसी के, उसके हमें पिक्चर्स विद देयर हाउ टू गो. हाँ सर मैं दिखा देती हूँ आपको, पिक्चर्स के साथ मिलेंगे और साथ में हम लोग क्लास में करेंगे भी उसको. एक बार मैं फिर से दिखाती हूँ आपको. ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर का अगर हम लोग देखें, ओके ओके, और सब आपको उसके साथ साथ प्रैक्टिसेस आपको साथ में करना भी रहेगा. और यहाँ पे तो सिर्फ इमेज में सिर्फ एक ही मेथड दिया है ना, लेकिन जब हम लोग करेंगे तो मैं आपको दो तीन प्रॉप्स के साथ यही आसन को कैसे करना, चेयर के साथ कैसे करोगे ना, आपके पास विंडो का ग्रिल है तो उसके साथ कैसे करोगे, पिलो है ब्लॉक है तो उसके साथ कैसे करोगे ना, और किसी के पास अगर बड़ा बॉल है तो उसके साथ कैसे करना है, बॉलस्टर है उसके साथ कैसे करना है, तो हम लोग अलग अलग प्रॉप्स के साथ भी करेंगे. क्योंकि जो प्रेग्नेंट लेडी है आपको नहीं पता कि उनके पास क्या अवेलेबल है, बेल्ट है या दुपट्टा है ना, जो है उसके साथ साथ वो एक एक आसन कैसे करेंगे वो भी हम लोग लाइव क्लास में करेंगे. तो लाइव क्लास विल बी मोर इंटरेस्टिंग, तो प्लीज आप अवॉइड करना. नो यू डोंट नीड टू बाय प्रॉप्स, वॉट एवर इज अवेलेबल टू, इफ यू आर ए योगा टीचर एंड यू आर गोइंग टू टीच दिस then only you can buy. अगर आप अपने लिए कर रहे हो तो मैं आपको दूसरे मेथड भी बताऊंगी. अगर आपके पास दुपट्टा है तो बेल्ट की जगह हम दुपट्टा यूज कर सकते हैं, ब्लॉक नहीं है तो ब्लॉक की जगह पे हम लोग आपके पास थिक बुक रहेगी वो, या तो फिर हम पिलो यूज कर लेते हैं. ओके और है आपके पास तो. हाँ सर मैडम, अभी आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दिस कोर्स डेफिनेटली हमें प्रैक्टिस के लिए कोई तो, यानी अभी मेरे पास आती भी है वैसे प्रेग्नेंट लेडी, लेकिन आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दिस यानी चार्जेस कैसे अरेंज यानी सेट करने वो भी आप गाइड कर दोगे ना. देखो सर चार्जेस कैसा है कि आपके पास जितना एक्सपीरियंस होता है उसके हिसाब से आप चार्ज करो. कोई योगा प्रैक्टिशनर है पहले से 10 सालों से योगा सिखा रहा है और उसने ये एड ऑन कोर्स किया तो मे बी शी कैन चार्ज अकॉर्डिंग टू हर है ना, उसके एक्सपीरियंस के हिसाब से. लेकिन अगर आपने योगा कोर्स किया ही नहीं है और आपको, या आपने अभी अभी जस्ट बिगिन किया योगा कोर्स, अभी सीखा है, आपको योगा सिखाने का एक्सपीरियंस नहीं है और आप प्रेगनेंसी में भी बिगिनर हो, तो आपके चार्जेस जो है कंपेयर टू उसके आप कम रखोगे. या आप किस लोकेलिटी में रहते हो है ना, कि वहाँ के लोग कितना पे कर सकते हैं, तो और आप ऑनलाइन कर रहे हो या ऑफलाइन कर रहे हो, तो बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं. जैसे मैं हमेशा एग्जाम्पल देती हूँ चाय का, आप चाय एक बाहर के ढाबे पे पियोगे, एक होटल में पियोगे, किसी 5-स्टार होटल में पियोगे, चाय वही है लेकिन उसका प्राइस बहुत अलग अलग होता है. तो आप कैसा डिलीवर कर रहे हो, किन लोगों के साथ कर रहे हो, उसके हिसाब से आप चार्ज कर सकते हो. लेकिन ये सब पार्ट है आपके कोर्स कंप्लीशन के बाद. जैसे आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है ना, तो मैंने बताया आपको एक हमारा योगा कम्युनिटी का जो ग्रुप है उसमें आप ऐड होंगे. और शायद आपको 2 महीने के बाद, अभी के कोई प्रेग्नेंट नहीं मिला लेडी, 2-3 महीने कोर्स खत्म हुआ उसके 3 महीने के बाद आपको एक प्रेगनेंसी योगा का क्लास आया, फिर आपको लगेगा कि अच्छा उसको ये, तो यू दैट टाइम यू कैन कॉल मी एंड आस्क मी कि मैडम मेरे पास ये प्रेग्नेंट लेडी है उनको है ना कैसे स्टार्ट करे, या आपके पास ये सब जो ड्राइव में दिया है उसको नोट डाउन करके रखना, और उसके कुछ कॉम्प्लिकेशन है तो आप डॉक्टर सोनाली को कंसल्ट कर सकते हो या ग्रुप में डाल सकते हो कि उनको कैसे सिखाना है. So we are here ना to guide you. तो हम लोग वो कम्युनिटी में आप हो तो हम लोग लाइफ टाइम कनेक्टेड रहेंगे. फ्यूचर में भी आपको कोई क्लाइंट है उसके साथ क्या करना है या उसको कहाँ से स्टार्ट करना है, फॉर दैट ऑल्सो यू कैन कॉल एंड टेक गाइडेंस.
after the completion of course, if you are guide, is there any extra hidden no, charges? Sir. Or, there is... Only if you are taking Dr. Sonali's private some consultation for you, है ना? आप ग्रुप में डाल रहे हो किसी फीमेल के लिए कि उसको ये कॉम्प्लिकेशन है तो उसको आसन क्या है, क्या प्रिकॉशन रखना है, वो तो हम लोग ऐसे ही बता देंगे. बट इफ यू वांट सर्टेन कि मुझे एक घंटे का सेशन दे दो, है ना, कुछ बातें आपको सिर्फ जानना है, तो यू विल डोंट चार्ज फॉर दैट. और अगर आपको प्रॉपर ऐसा चाहिए कि नहीं मैडम मुझे एक घंटे का आप बताओ कैसे करना है, तो मे बी, है ना, शायद उसके लिए चार्जेस होगा, पर सिर्फ बताने के लिए कोई चार्जेस नहीं है सर. ओके. हाँ और किसी को कुछ डाउट है क्या बिफोर विल बिगिन द कोर्स? कल से कोर्स स्टार्ट होगा, तो जिन्होंने एनरोलमेंट लिया है उनको जूम लिंक आ जाएगा, तो आप वो जूम लिंक पे कल से 2:30 ज्वाइन करेंगे. और अगर किसी को स्टूडियो में आना है प्रैक्टिकल के लिए, थियरी तो आप सभी लोग आपके घर पे अटेंड कर सकते हो, पर अगर किसी को प्रैक्टिकल के लिए स्टूडियो में आना है तो आप मुझे एक मैसेज कर देना, तो यू कैन प्रैक्टिस विथ मी ऑल्सो हियर. बाकी सब स्क्रीन पे करेंगे, पर आप मेरे साथ यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हो. इट इज इन बोरीवली वेस्ट. ओके मैडम, पासिंग मार्क्स कितने हैं फॉर द एग्जाम? सर ये कोई जी, आप पास हो जाएंगे, डोंट वरी, पास हो जाएंगे. इसमें हमने पास फेल जैसा कुछ नहीं है. आई एम सेइंग दिस. हाँ आप रेगुलरली आओ. एंड दिस एग्जाम इज आल्सो सर कि आपने इतना अच्छा पढ़ाई किया है तो सर्टिफिकेट भी आपको मिले कि कितना अच्छा आपने सीखा है. Right. तो सिर्फ उसके लिए है, ऐसा नहीं कि आपको पास फेल करना, ऐसा नहीं. आपने नॉलेज लिया है एंड यू वांट वन सर्टिफिकेट. सर्टिफिकेट है तो उसपे मैं एग्जाम लेना, मार्क्स देना, वो सब करना होता है ना. Right. सिर्फ उसके लिए दो. तो ये कोर्स के लिए रखी है, क्योंकि कोई कोई लोग ऐसे होते हैं कि जो एनरोल करते हैं दे लॉग इन, कीप द वीडियोस ऑफ और फिर सिर्फ एग्जाम को आ जाते हैं, तो वो तुरंत समझ जाता है जब भी कुछ प्रेजेंट करते हैं या बताते हैं तो समझता है कि ये सिर्फ पीपीटी पढ़ के आए हैं, तो यू नो इसके लिए एग्जाम है. अदरवाइज इट्स मोर ऑफ एप्लीकेशन बेस्ड कोर्स. सो अगर आप ये अप्लाई कर सकेंगे तो ही आप सक्सेसफुल रहेंगे ना, नहीं तो बेसिक योग तो आपको आता ही है प्रॉब्लम. नहीं मैडम, कोर्स के बाद पढ़ाना है, दूसरे को सिखाना है. आप कितने मार्क्स से पास हुए थे तो फर्क ही नहीं पड़ता ना. इट्स माउथ टू माउथ थिंग, इट्स नॉट इम्पोर्टेंट. सो इट इज सी, जैसे कोई भी क्लास में हम बोलते हैं कि आज कोई फर्स्ट रैंक कर कैसे कर रहा है पता नहीं है, अपनी अपनी सबकी प्रैक्टिस चल रही है, बहुत है. जैसे मेरे बैच में अगर है तो एवरीबॉडी इज डूइंग गुड ना. सो इट्स हाउ यू पुट इन योर एफर्ट्स, डोंट वरी अबाउट दैट. आप एग्जाम की चिंता लेना छोड़ दीजिए प्लीज. हाँ एग्जाम है, चिंता होगी, लेकिन मार्क्स की तो मत कीजिए. एग्जाम थोड़ी बहुत कीजिए, आई विल नॉट से कि यू नो, बट मार्क्स की तो प्लीज मत कीजिए, क्योंकि फिर आप उस दृष्टिकोण से पढ़ते रहेंगे ना, तो फिर आपको मजा नहीं आएगा. और दूसरा ये जो भी एग्जाम रहेगा उसका कोई लास्ट, अभी ये मैंने देखा कि ये 15 बैच है, यानी 14 बैच ऑलरेडी हो गए, तो 14 बैच में जो भी पेपर्स हुए हैं वो हमें मिल सकते हैं फॉर द रेफरेंस? सर पहले तो ये क्वेश्चन पेपर जैसा नहीं है, आपको ऑनलाइन टेस्ट भेजेंगे, एक लिंक भेजेंगे जिसमें 25 क्वेश्चंस रहेंगे, उसमें हमने जो आपको सिखाया है ये थियरी और प्रैक्टिकल में, उसके ऊपर ही बेस्ड वो क्वेश्चंस रहेंगे. और ज्यादातर जो क्वेश्चंस रहेंगे आपके अंडरस्टैंडिंग लेवल पे आप उसके आंसर कर पाओगे. जैसे अगर मैं पूछूं इसमें से कौन से आसन थर्ड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी में नहीं दे सकते, और मैं आपको ऑप्शन देती हूँ, ठीक है, शवासन किया या फिर मैंने दिया वीरभद्रासन दिया, ताड़ासन दिया और धनुरासन दिया, ठीक है, अब इसमें से कौन सा आसन थर्ड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी में नहीं कर सकते, कोई मुझे आंसर कर सकता है? धनुरासन नहीं कर सकते, कितना अच्छा है. तो ऐसे ही टाइप के आपके क्वेश्चंस रहेंगे, ये आपका है ना नॉर्मल क्वेश्चंस रहेंगे, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं रहेंगे. आपको अगर आपने लेक्चर सुना है, पीपीटी पढ़ा है, तो आप 100% भी स्कोर कर सकते हैं. ग्रेट. हाँ देविंदर सर बोलिए ना.
ये ड्राइव के लिए आप कह रहे हो कि ड्राइव जो है पहले पूरी पेमेंट करना पड़ेगा, उसके बाद ही ड्राइव वगैरह मिलेगा? हाँ सर, ड्राइव का लिंक, क्योंकि ऐसा होता है कि किसी ने 50% पेमेंट किया और हमने उनको सारे नोट्स दे दिए और बाद में फिर उनको हम फॉलो अप करते रहते कहाँ है वो, क्योंकि ये ऑनलाइन है ना, तो ऑनलाइन में हम लोग किसी को है ना रीच नहीं कर पाते एंड पीपल डोंट कम और डोंट पिकअप द कॉल, तो इसीलिए हमने वो प्रिकॉशन के लिए रखा ही है कि आपका जैसे ही फुल पेमेंट होगा वी विल शेयर यू द ड्राइव लिंक ऑल्सो, पर आप लाइव क्लास में आओ, अगर आपने हाफ पेमेंट किया पार्शियल पेमेंट किया है तो आप तब तक आपका क्लास अटेंड कर सकते हो लाइव। ड्राइव का लिंक आपको फुल पेमेंट के बाद मिल नोट्स जाएगा। जैसे हैं तो वो सब उसमें आएगा, तो हाँ सर, नोट्स वगैरह ड्राइव सब उसमें ही रहेगा। तो आप दोगे ही नहीं फिर? हाँ सर, वो आपको फुल पेमेंट के बाद ड्राइव का लिंक मिलेगा। ठीक है। मैम हम लोग हाँ करें क्या ये कोर्स? हाँ युगंधरा जी, हम लोग करें क्या ये कोर्स, क्योंकि अभी हमारा वो फर्स्ट वाला भी एग्जाम होने वाला है ना, सेकेंड वाला? हाँ पर इसका डेज अलग है, वो हमारा वीकडेज में होता है, ये वीकेंड में होता है, और आपको ये जो नॉलेज मिलेगा वो एड ऑन नॉलेज ही रहेगा आपको, तो कुछ आपका ऐसा नहीं कि कम हो रहा है, आप मैनेज कर सकते हो। मैंने हमारे जो पुराने स्टूडेंट है वो भी अभी लास्ट बैच में भी 3 जन ने साथ में ही किया था, तो उनके मार्क्स पे तो फर्क नहीं हुआ, उल्टा दे वर रेडी फॉर देयर फाइनल एग्जाम अर्ली। मैम वन क्वेश्चन, हाँ आई एम डूइंग आईआईएससी ऑल्सो, एसवासा का एमएससी भी कर रही हूँ। हाँ सो इफ बाय एनी चांस इफ द एग्जाम डेट ओवरलैप्स, विल यू कंसिडर द डेट? नहीं, पर संडे उनकी एग्जाम्स होती है क्या मैम? नहीं, आई डोंट हैव एनी आइडिया बिकॉज आई एम डूइंग इट थ्रू उत्सव इंस्टीट्यूट जो घाटकोपर में है। सो हाँ बेसिकली इट उत्सव विल बी ऑन सैटरडे इटसेल्फ, बट इफ दिस हैपेंस। हाँ वी विल एडजस्ट ना आपका मॉर्निंग या इवनिंग जो भी रहेगा, क्योंकि आधे घंटे का जो ऑनलाइन टेस्ट है वो आधे घंटे का ही है, ओके ओके तो वो तो हम लोग लिंक एंड थ्रू द लिंक वी विल सेंड यू ना, तो वी ओके विल मैनेज दैट ना, सेम डे में आपके थोड़ा वो एग्जाम के पहले या आसपास कर देंगे। आपका ओके बस प्रेजेंटेशन का रहेगा, क्योंकि प्रेजेंटेशन मोस्टली टेक 2 आवर्स, सबका प्रेजेंटेशन करने में हमें 2 घंटा लग जाता है, इट इज मे ऑन बी द वो सेम एग्जाम डे, करके। सॉरी सेम डे सुना, एग्जाम डे पे ही रहेगा प्रेजेंटेशन? एग्जाम डे पे ही रहेगा, क्योंकि आधे घंटे का वो हो जाएगा आपका, वो पहले ही दे देंगे हम आपको अराउंड 1 o'clock और 1:30 दे देंगे, और फिर 2:30 को फिर आपको यहाँ पे लॉग इन करना रहेगा फॉर प्रेजेंटेशन। तो प्रेजेंटेशन में मोस्टली है ना अभी 20 लोग हैं, तो 2 घंटा तो आराम से जाता है, अगर 10 10 मिनट्स भी सबको मिलता है तो मे बी यू कैन कम इन द बिगनिंग और एट द एंड, अकॉर्डिंग टू योर एग्जाम शेड्यूल यू कैन डू इट। ओके मैम थैंक यू। हाँ फुल पेमेंट कर रहे हैं मैम तो हाँ सर, 500 रुपए का आपने बोला हुआ है, जैसे दो हाँ पार्ट में करेंगे तो भी? क्या सर दो आप, हाँ आप तो यहाँ पे आरंभ योगा इंस्टीट्यूट के ये है ना, तो उसका हाँ आपको कंसेशन है, अच्छा जी, ओके मैडम। वो तो आपको आप ऑफिस में से आप बात कर लीजिए। ये मैम आपका स्टूडियो प्रेजेंटेशन जो, कितना? 1 मिनट सर। हाँ संजय सर, प्रेजेंटेशन जो अभी आपने बोला वो एग्जैक्टली क्या है? नहीं, इट्स अ पार्ट ऑफ एग्जाम, इट इज अ पार्ट ऑफ एग्जाम और उसके लिए यानी आपको उसमें 40 मार्क्स एग्जैक्टली है। क्या होता है? उसमें आपको एक टॉपिक मिलेगा, जैसे मैंने आपको बताया कि आप योगा प्रैक्टिसेस फॉर फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी, अभी मैंने वो आपको टॉपिक समझाया है और आपको अब उस टॉपिक के ऊपर उस थियोरी में प्रैक्टिकल में कौन से आसन कर सकते हैं, कौन से प्राणायाम कर सकते हैं, वो सब आपको बनाना है पीपीटी में, और उसके ऊपर सोनाली मैम ने थियरी में क्या सिखाया है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी में क्या होता है बॉडी में चेंजेस, वो सब एक पीपीटी में बनाना है, और फिर उसके बाद आपको प्रेजेंट करना है कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी है क्या, उसमें कौन से आसन कौन से प्राणायाम कर सकते हैं, क्या प्रिकॉशंस रखने हैं या डाइट क्या करना है, वो सब आपको बताना रहेगा 10 मिनट के अंदर। बताना रहेगा, बोलना है या पीपीटी बोलना बनाना? है हाँ पीपीटी बनाना है, बाद में आपको उसको प्रेजेंट भी करना है, उसको हमारे सामने आपको बताना भी है वो। ओके, यानी जो भी आप टॉपिक देंगे उसके आधार पर आपका प्रैक्टिकल हाँ और सोनाली मैडम का थ्योरी और उनका दोनों का हाँ कॉम्बिनेशन और मिला के हाँ मेरा पर ये पीपीटी हाँ बनेगा? और ये पेयर में मोस्टली हम लोग देते हैं, 2 जन एक साथ में, तो एक टॉपिक का 2 जन एक साथ में रहेंगे, तो आपके साथ आप कोई भी आपके फ्रेंड को देंगे तो एक एक आप थियरी कर सकते हो, एक प्रैक्टिकल कर सकते हो, और बाद में दोनों को क्लब करके आप प्रेजेंट कर सकते हो। तो इसमें क्या होता है कि 2 जन एक साथ एक ही नॉलेज को आप आपस में शेयर करते हो,
जैसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी आपने पूरा लेक्चर सुना और आपके साथ जो आपकी पार्टनर है, सपोज यहाँ पे अभी अंकिता जी हैं, अंकिता जी आपकी पार्टनर है, तो आप दोनों जब इस टॉपिक के ऊपर वर्क करना चालू करोगे तो ऐसे बहुत सारी चीजें रहेंगी जो आपके ध्यान में नहीं आई, मैम ने सिखाया लेकिन आपको ध्यान में नहीं रहा, लेकिन अंकिता जी को ध्यान में था, तो उस तरह से और भी नॉलेज शेयर होता है, या अंकिता जी ने आपको सिखाया या आपने अंकिता जी को सिखाया, तो इस तरह से एंड में आपका जो नॉलेज है जितना आपने टीचर से सीखा उसके अलावा उस प्रोजेक्ट को करने में आपने चार जगह और दो तीन किताबें पढ़ी या गूगल किया या अंकिता जी के साथ जब आप बैठे तो वहां से पॉइंट मिला, तो एक ही टॉपिक के ऊपर आपको बहुत सारा नॉलेज हो जाता है। लेकिन मैम दोनों का भी सेम हो सकता है ना? एक मिनट संजय जी, क्या बोल रहे हो आप? ये सारे चीजों में आप गाइड करोगे ना सर? हाँ सर, जो हम करेंगे वही आपको करना है, कुछ ऐसा डिफिकल्ट नहीं है। हाँ आप, सॉरी नेक्स्ट किसने पूछा था? मैंने पूछा था। हाँ ललिता जी। हाँ अभी सर ने बोला ना, जैसे दोनों को आपने बोला दोनों को सेम देंगे टॉपिक, लेकिन मैम प्रेजेंटेशन के टाइम दोनों का सेम ही होगा ना, जो जो भी मतलब प्रेजेंट करेंगे पर। उसमें थियरी टॉपिक अलग रहेगा, प्रैक्टिकल अलग रहेगा, पर ओके थोड़ा रिलेटेड रहेगा, तो आप दोनों को ही डिसाइड करना है कि कौन थियरी का पार्ट करेगा कौन प्रैक्टिकल का, अपना अलग अलग बना के क्लब कर सकते हो और प्रेजेंटेशन के टाइम पे वो थियरी का प्रेजेंट कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने वो किया है, और प्रैक्टिकल का आप प्रेजेंट कर सकते हो क्योंकि वो आपने किया है। But ma'am, then grades we are going to get. So yes, that, yes. वो grades आपको जो marks मिलेंगे, हाँ। दोनों लोग साथ में करेंगे तो will that affect the grades? But she, when she is talking about practical presentation, it doesn't mean that you have to do the practices. It is only you have to present what will be done. Yeah, it's but like that teaching. See, because you are teaching, so you should know ki what is the theory behind this, and then what are the practices that are playing it. वो आपको एक कोई थियरी प्रेजेंट करेगा, उसी के टॉपिक पे कोई प्रैक्टिकल प्रेजेंट करेगा, दैट्स इट। सो मार्किंग आल्सो विल बी सेपरेट। हां दैट इज व्हाट आई वाज आस्किंग कि वो उसको एक साथ दोनों को मार्क्स नहीं मिलेंगे ना? नहीं नहीं, दैट विल बी असेस्ड सेपरेट। सो द मार्किंग इज आल्सो ऑन व्हाट हाउ यू प्रेजेंट योर बॉडी लैंग्वेज, हाउ यू हैव अंडरस्टूड द टॉपिक। जैसे अगर मुझे कोई बना के देता है और मुझे बोलता है बात करो, लेकिन मुझे उसमें कुछ नहीं समझ रहा है, वो यू कैन मेक आउट ये पढ़ रहा है पीपीटी, उसको कुछ नहीं पता है, वो तो तुरंत समझ जाएंगे। सो इट इज अकॉर्डिंगली व्हाट यू हैव डन। और अगर आप सिर्फ कॉपी पेस्ट करते हैं हमारे पीपीटी में से, तो वो भी समझता है कि ये सिर्फ गूगल से उठाया है, कुछ नहीं किया है, तो वो इट इज योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द टॉपिक, सिंपल एज दैट। भले आप चार स्लाइड में भी प्रेजेंट करोगे, यस वी हैड ब्यूटिफुल स्टूडेंट्स प्रेजेंटिंग पांच स्लाइड्स में थिंग्स, आई मीन आई हैव टोल्ड देम कि आई शुड लर्न फ्रॉम यू हैव टू, because हम endless PPTs बनाते हैं, सच्ची में पांच PPTs में to the topic, that is also very important, so that is one learning process. हाँ, and for other languages student, you can present your PPT Hindi, English, Marathi languages, okay? तो आपको वो चिंता मत करना कि मुझे English नहीं आती है तो मैं बनाऊँ कैसे, हिंदी में भी PPT बना सकते हो, मराठी में भी बना सकते हो, English में बनाओ और आपके लैंग्वेज में प्रेजेंट करो, ओके? इंग्लिश इज नॉट कंपलसरी हियर। खाली क्लास के स्टूडेंट होंगे कि अपना बाहर के भी होंगे? हाँ देवेंद्र सर, क्या पूछ रहे हो आप? मैं पूछ रहा हूँ ये खाली क्लास के स्टूडेंट ही करेंगे पार्टनर बनके कि अपना बाहर के भी कर सकते हैं? क्लास के स्टूडेंट रहेंगे सर, बाहर का इसमें कुछ नहीं है, जिसने एडमिशन लिया है वही स्टूडेंट रहेंगे। मैम प्रैक्टिकल यानी डेमो ही ना, मतलब डेमो ही करेंगे ना? प्रैक्टिकल एग्जाम में डेमो नहीं करना है आपको, सिर्फ आपका पिक्चर लगाना है वहाँ पे कि ये आसन कर सकते, सिर्फ पीपीटी में दिखाना है, क्योंकि हम लोग रोज आसन तो वो कर ही रहे हैं, एग्जाम में सिर्फ आपको बताना है, नाम बताओ और फोटो दिखा दो बस। आप उसका चिंता मत कीजिए, मतलब लिटरली वो हाथ पकड़ के करवाएंगे आपसे, तो आप इसकी चिंता नहीं कीजिए संजय जी। मैं शॉक्ड हो जाती हूँ कभी कभी, और मैं बोलती हूँ सुषमा आप ही दे दो अभी एग्जाम बचा हुआ, बिकॉज शी विल डू इट फॉर यू, डोंट वरी। सो वो आप चिंता मत कीजिए। द एम ऑफ दिस कोर्स इज नॉट एग्जाम,
The exam is just to make you study and read what you are learning over these 2.5 months. Okay, so understand that. And आपको जो हमने सिखाया उसी में से आएगा, उससे बाहर से कुछ नहीं पूछूंगे, please. Because I personally believe exam should not torture us. मैम एक्चुअली स्टूडियो कहाँ है आपका? ये बोरीवली वेस्ट में चिकुवाड़ी में है. ओके. आप कहाँ रहते हो ललिता जी? मैं उलवे में रहती हूँ मैम. ये कहाँ पे? वो नेरुल, नई मुंबई, नेरुल के पास. अच्छा अच्छा अच्छा. कभी आना होगा तो आप आ सकते हो, संडे वगैरह अगर आपको छुट्टी रहेगी तो आप आ जाइए मिलने के लिए. वही कभी मुझे बस पहले से बता देना. हाँ, पहले से बता देना तो मैं यहाँ पे अवेलेबल रहूंगी. डोंट वरी, अगर आप में से किसी को भी विजिट कर रहे हो आप तो मुझे बस पहले से इन्फॉर्म कर देना. आई विल बी अवेलेबल. आपको कुछ थियोरी प्रैक्टिकल का कुछ डाउट है करना है, विल डू इट. डोंट वरी फॉर दैट. हाँ हेमा जी, क्या पूछ रहे थे आप? All the pronunciation, so mainly you are doing in Hindi. Actually, I can understand only 10-20% only. So this class is how you will do with this? See, that mostly Dr. Sonali will speak in English because the PPT and the anatomy part is mostly you can understand in English. Hindi mein agar wo convert karne jayenge to uska kuch alag hi arth ho sakta hai. Or maybe that meaning will be different. So Dr. Sonali will teach in English, but wherever the other people will not understand, she will explain you in Hindi or Marathi also. Okay, similarly in yoga also, I will speak in English, but some people, if they are not getting it, we will explain in Hindi or in English. Or my Marathi is not fluent, but I understand and I can explain you easily. And in the practical part, don't worry, you don't need any language. Okay, I'm doing and you are copying me and I will make your correction. That's it. Okay. Yeah. And or who's asking? Ma'am, hard copy में हमें क्या-क्या मिलने वाला है? मतलब जैसे अभी आपने बोला कि soft copy में record. हाँ. Soft copy में तो आपको recording और notes, PPT सब मिल जाएंगे. हार्ड कॉपी में जो सोनाली मैम और मेरा जो पीपीटी है उसको ही हम प्रिंट आउट करके स्पाइरल बाइंडिंग करके आपको भेजेंगे. तो अगर आपको लग रहा है कि आपका जेरोक्स वाला या प्रिंट आउट वाला आपको उससे कम पैसे में आपके यहाँ से करके दे रहा है तो प्लीज डू इट. या आपके घर में प्रिंटर है तो वो नोट्स प्रिंट आउट कर लो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को स्क्रीन पे पढ़ के समझ में नहीं आता, उनको कुछ हार्ड कॉपी चाहिए, इसलिए हमने उसको कंपल्सरी नहीं रखा है. इफ यू रिक्वायर देन ओनली यू कैन पे. बहुत सारे लोग वो खुद ही घर पे प्रिंट आउट लेके उसका स्पाइरल करके रख लेते हैं. या इंडिया के जो बाहर है उनको तो मैं वही सजेस्ट करती हूँ कि जितना उनका कुरियर चार्जेस होगा इससे अच्छा वो खुद प्रिंट आउट कर सकते हैं. तो जिसको जरूरत है इंडिया में हम कुरियर करेंगे, वो 900 का जो चार्जेस है उसमें प्रिंट लेके स्पाइरल करके आपको भेजेंगे. और इफ यू कैन डू एट योर प्लेस प्लीज डू इट. आपके पास रहेगा वो कलर में रहेगा कि नॉर्मल ब्लैक एंड व्हाइट में रहेगा? ब्लैक एंड व्हाइट में रहेगा. No, but what is your previous knowledge of your education qualification? I'm actually a civil engineer. I'm ME structures. Okay, you are civil engineer. See this, you cannot teach any pregnant lady. But you can teach to your family members or nearby people. But officially, you cannot teach because you do not have any yoga background. Because if some doctor is there, doctor ko anatomy ka sab pata hota hai, toh they can teach, na? But only you can teach agar aapke pehchan mein koi hai ki ye sab asan pranayam aapne sikha hai, toh you can teach. Kyunki jab aap yoga ka aapke paas background hota hai, tab aapko pehle se already you know that na, these are the few principles for yoga. Or this asana should not do to this person. Here you will learn all the asanas pranayam, but maybe sometimes you will, I will tell you the sequence also. Okay. But I will not recommend ki only in 60 hours course you start teaching to the pregnant lady, because it is a therapeutic course. You know, it is a therapy you are teaching, and therapy comes only after like once you have done some basic yoga course, then only teach this. Otherwise, do not try. Maybe you may wrong somewhere. Because in only 60 hours, your brain will not collect everything together.
okay, but if you are a yoga teacher, doctor, or if you have any yoga background earlier, you know some sort of things, and this is advanced to you, and you can teach this to pregnant lady. Himaji, if you're so much interested, you should join a teacher's training course for yoga. Yes. So simultaneously, also if you start it, that will help you. आप साइमल्टेनियसली चालू कर दीजिए तो फिर वो आपका हो जाएगा डिप्लोमा ना तो देन यू नो देन यू कैन अप्लाई इट इट विल बी अ बेटर थिंग टू डू दैट वे या हियर लाइक मेनी लाइक युगंधरा जी संजय जी देवश्री जी अंकिता एंड देवेंद्र सर दे ऑल आर लाइक लर्निंग योगा दे हैव एनरोल्ड फॉर योगा कोर्स दे आर स्टिल लर्निंग बट दे कैन डू दिस कोर्स एंड आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दिस कोर्स एंड देयर कोर्स अदर कोर्स they will be able to teach to the pregnant lady as well. Na? Similarly, you also take some... You can send her the details from the teacher's training course, no? So yes, yes. I will send you, Himaji, the teacher's training course. Baad mein hai, Sushma ji se baat kar lijiye, to easy jayega. Now, if your purpose is teaching to pregnant lady, na, better you learn first yoga course. Na? That will be... Is there an online course? Because one of my friend was asking, तो आपका teachers training online है? Yes, yes, online है, complete online भी है, अगर किसी को practical के लिए आना है, तो they can come to the center. Stays in means Bengal side में, तो yes, yes, यहाँ पे तो सब क्योंकि morning का जो हमारा time है teachers training course का, that is morning 6 to 7:30 one batch, another batch is evening 7 to 9. So this is suitable for international student also. So 50% student are international also. And 50% like all over India. Is it going to start anytime soon? Yes, on August, I think 23 or 25 August, it is going to start. I'll ask the details in the WhatsApp. Yes, yes. Okay, sure. Ma'am, ye ek saal ka hai? One by one. Lalita ji? Ma'am, ye 1 year ka hai aapka hai? Yoga teacher's training course, wo 6 months ka hai. Okay. Wo government ka Ayush ka examination, do you know? So Ayush level 2 exam. देवश्री जी सोनाली मैम को मैं कहना चाहती हूँ मैं उनके पास एक पेशेंट को लेकर गई थी मेरी योगा क्लास के थे उन्होंने IVF करवाया था पहले एक बार लेकिन सक्सेस नहीं हुआ उनके पास वो वापस करवाने जा रहे थे फिर मैंने रोशनी आपके पास आती है तो उन्होंने मुझे आपसे नंबर लिया था सोनाली मैम का तो मैं वहां उनको लेके गई थी नमिता यादव शायद मैम को याद आ जाए तब उन्होंने बोला कि आप योगा पहले करो क्योंकि उनको थायराइड और डायबिटीज दोनों भी था और हस्बैंड के काउंट भी थोड़े कम आ रहे थे तो उन्होंने फिर दवाइयाँ मेडिसिन चेंज करके दी और अभी वो प्रेग्नेंट है अभी ये 19 को तीसरा महीना उनका कंप्लीट होने का है तो बहुत देवश्री थैंक यू देवश्री जी वेरी थैंक यू आई डोंट रिमेम्बर और वो बहुत डर रहे थे योगा करने से लेकिन उन्होंने योगा जब किया ना उनके बाद उनको वो बोले कि नहीं मैम ने बोला है तो मैं नहीं करा रही हूँ अभी आएंगे पहले देख लेती हूँ और आपने जो मेडिसिन चेंज करके दिया था उन्होंने उस हिसाब से हस्बैंड ने और उन्होंने दोनों ने लिया और उनसे उनको अपना प्रेगनेंसी लेके इतनी खुश है कि वो आपसे एक बार मिलने भी आने वाली है था ना वेरी नाइस आप पक्का उनको बोलिए मुझसे मिलने के लिए बिकॉज It's nice to know that you could आपके पास आने के बाद उसने योगा में इतनी मेहनत की सूर्य नमस्कार भी बारह बेरा और इस तरह से मेहनत की कि उसे एक विश्वास सा बैठा था तो उसकी वजह से उसे अपना उसे पता भी नहीं चला वो प्रेग्नेंट रह गई Yes, that is what I was trying to tell कि ये जो मानसिकता बदल जाती है वो ज्यादा इम्पोर्टेंट बाकी कुछ नहीं है फिर बराबर सब लाइन में आ जाता है एंड प्रोबेबली जो भी कोई मैं हमेशा कहती हूँ कोई जो पेशेंट लेके आता है ना उसकी जो पॉजिटिविटी रहती है वो ज्यादा इम्पोर्टेंट है मे बी यू नो जो विश्वास से आता है वही काफी सारी काम कर देता है द फेथ इज इम्पोर्टेंट दैट इज व्हाट उसके वजह से ही आज मैंने सोचा कि नहीं मैं भी ये कोर्स कर लेती हूँ सिर्फ योगा नहीं चलता उसके साथ ये सारी चीजें आना जरूरी है सुषमा आई थिंक वी शुड मेक अ स्टैटिस्टिक्स ना हमारे हर बैच में कोई ना कोई इवन आई एम नोटिसिंग फ्रॉम द फर्स्ट बैच क्योंकि फर्स्ट बैच में माय वन ऑफ फ्रेंड नेम इज प्रियंदा उसको तो है ना उसका भी मेनोपॉज आने वाला था शी वाज 42 क्योंकि उस वो सब ट्रीटमेंट करके एकदम ये कर गई थी और उसने बोला कि अभी तो मेरा मेनोपॉज भी आ जाएगा एंड शी हैज अप्लाइड फॉर द एडॉप्टेशन आल्सो और फिर हमारा ये पहला बैच हुआ था पहले बैच में उसने पूरा अटेंड किया अभी कंप्लीटेड इन दिसंबर में जनवरी में हमने ये बैच कंप्लीट किया था
और बाद में मार्च में वो मुझे मिलने आई कि आई डोंट नो आई एम प्रेग्नेंट बट आई एम बहुत डरी हुई मैं, आई हैव लॉट्स ऑफ फियर, शुड आई गो फॉर चेकअप और नो. तो मैंने कहा कि इफ यू विल नॉट चेकअप देन हाउ यू विल नो कि यू आर रियली प्रेग्नेंट या क्या मेनोपॉज की वजह से पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, है ना. तो उसने चेक किया एंड नाउ उसकी बेटी जो है वो उसके बाद है ना लॉकडाउन में है ना शी बॉर्न एंड अभी तो 3 साल की हो भी गई है. तो फर्स्ट वो वहां से क्योंकि बिकॉज शी वॉज माई वेरी क्लोज फ्रेंड तो मुझे उसका याद है कि उसने तो गिव अप भी कर दिया था कि मैं प्रेग्नेंट हो ही नहीं सकती. और हमारे हर बैच में ऐसे कम से कम मिनिमम 2 स्टूडेंट तो ऐसे होते हैं जिनका कुछ इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम है और दे आर ट्राइंग एंड नॉट एबल टू कंसीव. बट आफ्टर लर्निंग ऑल दिस थिंग ना उनके ब्रेन से बहुत सारी चीजें निगेटिविटी चली जाती है, पॉजिटिविटी आती है, माइंड सेट उनका चेंज हो जाता है एंड मे बी बिकॉज ऑफ दैट दे गेट प्रेग्नेंट, है ना. पर क्योंकि उनकी प्राइवेसी की वजह से हम लोग ज्यादा ये सब के बारे में ना उसको ये नहीं करते कि उसको अगर वो कंफर्टेबल है ना टू शेयर देन ओनली वील टेल ऑल दिस थिंग. बहुत सारे लोगों को बताना भी नहीं होता है कि मैम, बस वो मुझे बता देते कि मैम आपको बता दिया बट डोंट शेयर टू एनीबॉडी एल्स. ओके, सो वील कीप दैट सीक्रेसी ऑल्सो. So maybe that will help you all to, you know, teach the other people or to guide the ladies, those who are trying to get conceived. So ma'am, this course will also equip us with like some of this knowledge, like what is to be done pre-pregnancy? Yes, we'll start from there. मैम मुझे भी एक क्वेश्चन है. मुझे ये पूछना था कि जैसे हम 200 आवर्स और 300 आवर्स का जो गवर्नमेंट का एग्जाम होती है वो हम कोर्स के बाद वो गवर्नमेंट की एग्जाम देते हैं गवर्नमेंट की फीस पेड करके, वैसे ये 60 आवर्स की कोई गवर्नमेंट की एग्जाम होती है? नहीं, अभी तक तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कोई ऐसा स्टार्ट नहीं किया है प्रेगनेंसी के लिए, नहीं है. दिस कोर्स इज कल्टिवेटेड बाय द इंस्टीट्यूट ओनली, कि हमारे जो स्टूडेंट है उनको वो नॉलेज चाहिए था एंड वी आर वेरी फॉर्चुनेट कि डॉक्टर सोनाली मैम है ना शी गॉट एग्री कि शी इज रेडी टू इम्पार्ट दिस नॉलेज ना टू अस. गवर्नमेंट के पास ऐसा नहीं है. ओके, गवर्नमेंट का नहीं है कि एक डॉक्टर से नॉलेज मिलती है तो ज्यादा बेटर होगा, इसलिए मैंने ये ज्वाइन किया है. नहीं, 100% लाइक आपको शायद ऐसे भी बहुत सारे माइंड में मिसकंसेप्शन होंगे रिगार्डिंग प्रेगनेंसी, रिगार्डिंग इनफर्टिलिटी, वो सब आपके दूर हो जाएंगे बिकॉज यू आर गेटिंग वेरी ऑथेंटिक नॉलेज फ्रॉम डॉक्टर सोनाली. ओके, एनाटॉमी भी पढ़नी है फीमेल मेल की भी? यस यस, होप सो वी विल गेट बेटर देन. यस, 100%. Sure, thank you. मुझे लगता है कि है ना 28 years का उनका experience है तो हमें full utilize करना चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी गायनिक के पास भी जाओगे तो आपको 2 घंटे का time नहीं देंगे. Okay. Yes. Start applying, no? Forget about हमारे यहाँ batch में आके कितने pregnant हो रहे हैं. मुझे क्या लगता है ना, see because few of these students I know they were good yoga practitioners, you know, very good yoga practitioners. I mean, one of few of them they used to conduct classes for मतलब 100 के बैच में क्लासेस कंडक्ट करते थे. ओके, एंड देन व्हेन दे डिड दिस कोर्स प्रोबेबली दे न्यू हाउ टू अप्लाई इट इन द राइट वे. यू नो, जब भी आप सिखाते हैं ना बहुत अलग फर्क पड़ता है कि आप क्या सिखा रहे, बट कभी कभी कुछ छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स रहते हैं जो हम लेके चले जाते हैं एंड देन व्हेन यू समबडी टेल्स यू ओके दिस इज द वे इट इज फ्रॉम अ एलोपैथिक और फॉर दैट मैटर फ्रॉम अ साइंटिफिक बेसिस आपको जब ये मालूम पड़ता है ना तो एप्लीकेशन बहुत फर्क पड़ता है. सो दैट इज वॉट इज सिग्निफिकेंट इन दिस कोर्स. तो दैट्स व्हाई आई ऑलवेज से कि प्रोबेबली योग मैं कुछ ज्यादा नहीं सिखा पाऊंगी आपको, यू ऑल मे बी बेटर लर्नर देन मी इन दिस, बट एप्लीकेशन वाइज येस दैट कोऑर्डिनेशन एंड दैट को रिलेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट विच प्रोबेबली विल ट्राई टू ब्रिज. ओके, वो बाकी प्रैक्टिकल सुषमा जी बहुत अच्छा ले लेगी आपसे करवा के एंड यू विल एंजॉय इट, आई एम श्योर ऑफ इट. ओके, यस मैम, हमें तो आसन के बारे में तो बहुत कुछ पता होता ही है लेकिन एनाटॉमी और वो प्रेग्नेंट लेडीज की कंडीशन थोड़ी सी क्रिटिकल होती है ना, तो उसमें अप्लाई कैसे करना है ये तो पता होना चाहिए कि एनाटॉमी कैसी है
और प्रियंका जी यू आर देयर फॉर द कोर्स ना फ्रॉम टुमारो यस यस मैम श्योर सो फर्स्ट थिंग फ्रॉम टुमारो यू लर्न दैट प्रेग्नेंट लेडी इज नॉट क्रिटिकल शी इज नॉट इल शी इज नॉट सिक She is one of you, okay? She is not okay. sick. I love my branch because मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरे पास कोई बीमारी नहीं आता है मेरे साथ सब हंस के आते हैं और हंस के जाते हैं So you know, they come smiling, they go smiling. So I'm fortunate and blessed to be in this branch, you know, where you know I really enjoy my branch. So वो आप ना पहले क्योंकि वो lady आपके पास आएगी इसके लिए कि मैं कितनी बिचारी हूँ And you have to change that mindset कि तुम बिचारी नहीं हो तुम बिचारी नहीं हो you can do this and you can do all of this okay and if you implant that it will be really easy that's why I said these small small things no we will change we'll start from tomorrow and then we'll probably change our mindset okay Adarji do you want to ask anything please ask because you want to leave no not really I got a brief understanding of what is happening Okay, okay. So I'm just waiting for a class to get started. From okay, okay. So, Sushma, we have last three question. Of them joining. Adarsh ji, Davinder ji and Sanjay ji tomorrow. Hopefully, yeah. Davinder ji, Sanjay ji, I'm sure. But about Adarsh ji, have you enrolled for the course? Yeah, already enrolled. I've already enrolled. Okay, okay. So we have three mailed. We are improving now. India badal raha hai. That's really great. Yes, true. Seriously, na, jabhi... नहीं आई एम टेलिंग यू जब ये मेल्स रहते हैं ना ग्रुप में बहुत अच्छा बढ़ता है बिकॉज उनका एकदम ब्लैंक रहता है एंड दे आस्क यू सच नाइस दे आस्क यू वेरी ब्यूटीफुल क्वेश्चंस यस दैट इज व्हाट जिससे ना मतलब आप लोग को सबको रहते हैं वो क्वेश्चन लेकिन आप लोग पूछते नहीं है और वो ब्लंटली पूछते हैं और बहुत मजा आता है आई ऑलवेज रिमेम्बर वी हैड वन स्टूडेंट ही यूज्ड टू आस्क सो मेनी क्वेश्चंस एंड रियली मतलब मैं इतने सारे सवाल रहते थे वो हमेशा लेट ज्वाइन होते थे और हमेशा क्वेश्चन पूछते थे सो इट्स नाइस टू यू नो आई एम रियली हैप्पी अबाउट इट थैंक यू मैम आई एम वेटिंग टू गेट स्टार्टेड फ्रॉम टुमारो I have another meeting now so I'll be dropping out I'll see you okay sure okay Adarsh thank you एक्चुअली मैम जिनसे हम सीखते थे योगा तो वो उन्होंने इस बारे में बताया नहीं ज्यादा इसलिए भी मैं ये कोर्स करना चाहता था अच्छा आप जिनसे योगा सीखते थे सर उनकी बात कर रहे हो गोपाल किशन है अपना पंजाबी वर्ष सर देखिए ये तो मैंने बताया ना कि ये स्पेशलाइज्ड कोर्स है तो हर एक किसी भी टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स में ये पार्ट इंक्लूडेड नहीं होता है इसलिए हमने इस कोर्स को अलग से डिजाइन किया है okay. तो आपको वहां पे वो चीजें मिलेंगी जो आपने टीचर्स ट्रेनिंग कोर्स में नहीं सीखा है ओके okay, किसी और को कुछ डाउट है हाँ संजय सर मैं क्या बोल रहा हूँ मैडम ये जो भी अपना कोर्स रहेगा उसके रिलेटेड कोई बुक्स आप रेफर करोगे सर ऑलरेडी बुक्स ड्राइव में दिया है सर ऑलरेडी बुक्स ड्राइव में दिया है आप वो सब बुक्स रेफर कर सकते हो पहले तो आप पीपीटी जो दिया है पहले वो पीपीटी रेफर करना लेक्चर अटेंड करना उसके बाद आपके पास टाइम है एनर्जी है देन डेफिनेटली यू गो थ्रू ऑल दिस बुक्स ठीक है ओके मैडम मैम सेम लिंक रहेगा नहीं लिंक विल बी डिफरेंट एंड वी विल शेयर यू इन द ग्रुप ओके टेलीग्राम ग्रुप है उसके ऊपर शेयर करेंगे आपको ठीक हां हु इज आस्किंग आई थिंक हो गया सुषमा नहीं कोई तो पूछ रहा है लाइक इसका अनम्यूटेड हो गया अच्छा अच्छा ठीक है सो शुड बी एंड हियर एवरीबॉडी ओके चलो प्रेयर के साथ एंड करेंगे Back straight, eyes closed. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Three Omkar chanting. Breathe in. Breathe in. Breathe in. Ah.
ओम शांति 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 हरि ओम. रब योर पाम्स, कप योर आईज, रिमूव योर हैंड्स एंड जेंटली ओपन योर आईज. Thank you so much, everyone, for attending to this session. Thank you. पहला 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 पुराना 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 चप. तो बोलते कि इंडिया की हिस्ट्री में कभी भी जितना. Okay, we'll end here. मैम. हाँ. देवश्री जी. हाँ, रोशनी अभी आपसे फोन से बात करना चाहती हूँ. हाँ हाँ. Yes, कर सकते हैं. Thank you. Okay.